दादू से ब्यूरो चीफ आसिफ रजा की रिपोर्ट। दादू में पीपीबी, जिले इंतजामिया और म्यूनसिपल कमेटी बरसात का पानी निकालने में नाकाम। दादू ब्लॉक 2 क्लेस बरसात से शहर पानी की जेरे आब। म्यूनसिपल इंतजामिया और फोकल पर्सन लापता, शहरी सख्त परेशान। और मजीद वापडा ने 1 घंटे की बरसात बरसने पर 12 से 13 घंटे की लोड शेडिंग। 7 लाख की आबादी रखने वाला दादू शहर बेयारो मददगार। लोग अपनी मदद आप के तहत घरों से पानी निकालने लगे। दादू म्यूनसिपल इंतजामिया की करोड़ों की बजट होने के बावजूद बरसात का रेड अलर्ट भी जारी किया गया था, लेकिन म्यूनसिपल इंतजामिया और इसके वर्कर्स ऑफिस से गायब। दूसरी जानिब म्यूनसिपल इंतजामिया के फोकल पर्सन ने मीडिया की खबरों को झूठा करार दे दिया।